दोस्तों इस एम्पलीफायर को कल के वीडियो में हम लोगों ने ठीक किया था और प्रॉब्लम यहाँ तक फंसा हुआ था कि इसमें आवाज़ नहीं आ रहा था। तो आज की इस वीडियो में हम इसे देखेंगे कहाँ का प्रॉब्लम है। तो यहाँ पे हम पहले भी चेक किए थे कि जो हमारा स्पीकर है, स्पीकर को मल्टीमीटर से चेक करके दिखाया था पहले वाला वीडियो में। तो अभी भी मैं आपको यहाँ पे दिखा दिया। यहाँ पे 3-4 ओम का रेजिस्टेंस मिल रहा है और यहाँ पे बीप दे रहा है, तो हमारा स्पीकर सही माना जाएगा इस स्थिति में। तो अब हमें क्या करना है, क्या क्या चीज़ हमें इसमें चेक करना है। यहाँ पे आईसी प्रॉब्लम हो सकता है, तो आईसी को ऐसे ही चेंज नहीं कर देंगे। आईसी को चेंज करने से पहले 1-2 स्टेप होता है, उसको फॉलो करना होता है और सही तरीक़ा से हम यहाँ पे कंफर्म हो जाएंगे कि हमारा आईसी जो है प्रॉब्लम है, तभी हम आईसी को चेंज करेंगे। तो आईसी को चेक करने के लिए हमारा जो पहला कदम होगा, यहाँ पे हम जो भी वॉल्यूम है, वॉल्यूम को यहाँ पे सभी वॉल्यूम को यहाँ पे हम बढ़ा लेंगे, मतलब फुल कर लेंगे। और फुल करने पे अभी भी कोई भी साउंड नहीं है, तो यहाँ पे आपको हाथ लेना है और ये हाथ है आपको ऑडियो वाला जो पॉइंट है उस पे लगाना है। जैसे यहाँ पे एक स्विच है, तो यहाँ पे हम अगर हाथ लगा रहा हूँ तो यहाँ पे कोई भी हमिंग आपको नहीं मिल रहा है। यहाँ पे अगर हमारा हमिंग मिलता तो हमारा आईसी प्रॉब्लम नहीं होता, आईसी मेरा वर्क कर रहा होता। लेकिन यहाँ पे कोई भी हमिंग नहीं है, तो इस स्थिति में हमें पता पड़ता है कि आईसी का प्रॉब्लम है। तो अब हमें क्या करना है, जो हमारा आईसी है, आईसी को यहाँ पे हमें खोल लेना है। तो चलिए यहाँ पे हम क्या करते हैं, ये जो मेरा सर्किट है 4440 आईसी वाला, तो इसे हम खोल लेते हैं। देखिए यहाँ पे मैंने खोल लिया है। अब यहाँ पे जो हमारा है लास्ट टेस्टिंग करना है। अगर इस टेस्टिंग में हमारा आवाज़ नहीं आता है तो हमारा जो है आईसी है अब चेंज करने वाले हैं। तो यहाँ पर हमारा लास्ट स्टेप ये होगा कि यहाँ पर हम स्पीकर को लगा लेंगे। चलिए ये जो स्पीकर है, स्पीकर को हम यहाँ पे कनेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद में जो है इस एम्पलीफायर को जो है लाइन देंगे, मतलब बैटरी से यहाँ पे कनेक्शन करेंगे। और यहाँ पे ये जो है 4440 नंबर का किट है, तो हम डीसी वोल्टेज यहाँ पे चेक करेंगे आईसी के 11 नंबर पिन पे। तो यहाँ पर जो भी हमारा आईसी है ये 4440 आईसी है और इसका जो है 11 नंबर पिन पे हमारा वोल्टेज मिलता है बैटरी का सप्लाई। तो बैटरी हमारा 10 वोल्ट का यहाँ पे जो है चार्ज है, 12 वोल्ट का बैटरी है, 10 वोल्ट हमारा यहाँ पे चार्ज है। तो यहाँ पर जो है हमारा 10 वोल्ट आना चाहिए। तो देखिए यहाँ पर जो है 11 नंबर पिन पे, आईसी के 11 नंबर पिन पे 9.5 वोल्ट आ रहा है। तो ये भी ठीक है, क्योंकि हमारा जो है एक डायोड लगा हुआ है रेड वाला पॉइंट में, जो हमारा बैटरी से इन हुआ है। तो ये जो है सप्लाई यहाँ पे आ रहा है। यहाँ पे एक चीज़ और भी चेक कर ले रहे हैं यहाँ पे हाथ डाल के, कि यहाँ पे अगर कोई हमिंग मिले तो देखेंगे, बल्कि यहाँ पे कोई भी हमिंग नहीं है। कभी कभी ऐसा भी होता है कि यहाँ पर हमिंग मिलता है और उधर स्विच है वहाँ पे हमिंग नहीं मिल रहा था पहले, तो इधर का जो कनेक्शन है यहाँ से वहाँ का कनेक्शन टूट गया होता है। बट यहाँ पर भी कोई हमिंग नहीं है और यहाँ पे वोल्टेज हमारा जो है शो कर रहा था। तो यहाँ तक हमारा वोल्टेज आ रहा है, सप्लाई आ रहा है जो हमारा आईसी है, आईसी को ऑन करने के लिए। बट यहाँ पे जो है आईसी पे सप्लाई तो आ रहा है बट आईसी काम नहीं कर रहा है। तो इस स्थिति में हम मानेंगे कि हमारा जो है आईसी है प्रॉब्लम है। यहाँ पे कोई भी हमिंग नहीं है, यहाँ पे हाथ लगाने से कोई भी हमिंग नहीं है। अगर हमारा आईसी सही होता तो यहाँ पे हमिंग देता। तो अगर हमारा हमिंग देता तो उस स्थिति में हमारा जो कार्ड है, कार्ड का भी प्रॉब्लम देखा जाता है। कार्ड से हमारा जो ऑडियो है, ऑडियो नहीं बना पाता है। तो उस स्थिति में हमें कार्ड को रिपेयर करना होता है या कार्ड को चेंज करना होता है। अभी जो है यहाँ पे कोई भी हमिंग नहीं है और सप्लाई यहाँ पे जो है आ रहा है। जो भी हमारा 4440 आईसी का जो है सप्लाई 11 नंबर पिन पे आता है वो सप्लाई आ रहा है। तो इस स्थिति में अब हम कंफर्म हो गए कि हमारा जो आईसी है, आईसी का प्रॉब्लम है। तो यहाँ पे मैंने जैसे ही खोला तो यहाँ पे एक चीज़ हमें यहाँ पे देखिए, ये चीज़ यहाँ पे ये फूटा हुआ नज़र आ रहा है। देखिए जैसे ही मैंने यहाँ पे हाथ लगाया, ये मेरे हाथ में इसके टूटा हुआ भाग हाथ में आ गया। तो इससे हमारा ये अब कंफर्म हो जाता है 100%, क्या अब 101% हम कह सकते हैं कि आईसी है प्रॉब्लम। और यहाँ पर देख सकते हैं आईसी ब्रेक भी हो गया, मतलब टूट गया है। यहाँ पे आपको शायद कैमरा में नहीं नज़र आ रहा होगा, मैं यहाँ पे आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। देखिए दोनों आईसी टूट गया है। मैं यहाँ पे थोड़ा फोकस करता हूँ, यहाँ पे देखिए जूम करता हूँ। देखिए यहाँ पर जो है आईसी पूरा बिल्कुल टूट चुका है
और टूट चुका है। तो अब तो हमारा ये पूरा बिल्कुल कंफर्म हो गया कि आईसी का प्रॉब्लम है। तो इस स्थिति में हम आईसी को चेंज करेंगे। कभी कभी ऐसा भी देखा जाता है कि हमारा आईसी टूटा हुआ नहीं होता है, देखने में आपको बिल्कुल सही लगेगा, लेकिन आपका आईसी प्रॉब्लम होता है। तो जो मैंने स्टेप फॉलो किया है, जिस तरीक़ा से मैंने चेक करके बताया है, उसी तरीक़ा से आपको चेक करना है। आईसी नहीं भी फूटा होगा तो आपको चेंज कर दीजिएगा, तो आपका प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगा। और कभी कभी आईसी का प्रॉब्लम ये भी देखा जाता है कि आपका आवाज़ में कुछ डिस्टर्बेंस मिलता है। तो आवाज़ आपका पतला या तोतलापन या गड़बज्जू टाइप का ऐसा कोई आवाज़ आता है, या आवाज़ में कोई आपको डिस्टर्बेंस मिलता है। कभी कभी ऐसा भी होता है कि आवाज़ कुछ देर चलता है, उसके बाद आवाज़ भाग जाता है, या आवाज़ स्लो हो जाता है, धीमा हो जाता है। तो बहुत से प्रॉब्लम आईसी से देखा जाता है। तो जब आप इस फील्ड में पुराने हो जाएंगे तो आपको एक नॉलेज हो जाएगा, जिससे आप पता कर सकते हैं कि जो हमारा आईसी है, आईसी का प्रॉब्लम है। तो यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, जो भी आईसी है इसको हम, ये जो हमारा डीसोल्डरिंग पंप है, इस पंप से इसे हम निकालने की कोशिश कर रहे हैं। कोई भी आईसी को अगर आप निकालते हैं तो यहाँ पे आपको क्या करना होता है, सबसे पहले पेस्ट को अप्लाई करना होता है। जैसे मैंने यहाँ पे पेस्ट अप्लाई किया है। पेस्ट अप्लाई करने से आपको होता ये है कि यहाँ का जो भी शोल्डर है अच्छा से पिघल जाता है, और वो जो है उसका शोल्डर निकालने में अच्छा से आसानी होता है। ठीक है, तो यहाँ पर जो भी चीज़ है मैं आपको पूरा गाइड कर रहा हूँ, इसी तरीक़ा से आपको फॉलो करना है, और यहाँ पे जो है आईसी को निकालना है। यहाँ पे मैं आपको जानकारी के लिए बता दूँ, ये जो आईसी है, आईसी पहले भी यहाँ पे चेंज हुआ है, और ये आईसी इसलिए ख़राब हुआ है क्योंकि यहाँ पे कनेक्शन उल्टा हुआ था। तो उल्टा होने के कारण आईसी जो है यहाँ पे फट गया है। देख सकते हैं कितनी इसकी बुरी हालत हो चुकी है। तो अभी हम इसमें इस तरीक़ा से यहाँ पे हम बना दिए हैं कि अब इसमें हम उल्टा कनेक्शन भी करेंगे तो हमारा आईसी नहीं ख़राब होगा। यहाँ पे ये जो है आईसी अब यहाँ पे हम लगाने वाले हैं। तो इस आईसी को हम यहाँ पे लगाएंगे। ये जो है पुराना आईसी है, मैंने दूसरा सर्किट से निकाल के रखा था, बट ओरिजिनल आईसी है, ये बढ़िया से काम करेगा। तो इसको हमें इस तरीक़ा से लगाना होता है। जब यहाँ पे इस तरीक़ा से लगाएंगे तो यहाँ पे आप नोटिस कीजिएगा। देखिए मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ। यहाँ पर जब इस तरीक़ा से लगाते हैं तो इसका जो हीट सिंक होता है ऊपर की तरफ होना चाहिए। जैसे हम ऊपर का हीट सिंक कसेंगे, देखिए ये वाला उजला वाला भाग, तो इस पर अगर हम हीट सिंक कसेंगे तो ऊपर आ जाएगा। इस तरीक़ा से आपको नहीं लगाना है, ये जो है परफेक्ट तरीका है, आपका हीट सिंक वाला भाग ऊपर होना चाहिए। तो ये चीज़ आपको ध्यान में देना होता है, नहीं तो आपका उल्टा आईसी लग जाएगा, फिर आपको आईसी भी प्रॉब्लम हो जाएगा, फिर लाइन देंगे आईसी ख़राब हो जाएगा। तो ये सब आपको छोटी छोटी चीज़ें ध्यान में देना होता है। तो यहाँ पर दोनों आईसी को मैंने लगा लिया है, और लगाने के बाद यहाँ पर हमारा जो हीट सिंक है, हीट सिंक को सबसे पहले टाइट करेंगे। ये नहीं कि यहाँ पे लगा के पहले शोल्डर मार दिए, तो ऐसा नहीं, शोल्डर पहले कर देंगे फिर हीट सिंक कसेंगे, आपका जो है ट्रैक डैमेज हो जाएगा, ट्रैक टूट जाएगा। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको हीट सिंक को कसना होता है। कोई भी आईसी वगैरह लगा रहे हैं, 2 से 3 पिन से ज़्यादा आपका कोई भी चीज़ लगा रहे हैं, तो अगर वहाँ पे हीट सिंक है तो सबसे पहले हीट सिंक को एडजस्ट कर लीजिए, हीट सिंक को जो है टाइट कर लीजिए। उसके बाद जो है वहाँ पे शोल्डर कीजिए, तो आपका जो है काम काफ़ी अच्छा तरीक़ा से होगा। नहीं तो पहले आपका हीट सिंक नहीं कसते हैं और पहले ही शोल्डर मार देते हैं, तो आपका जो है आईसी का ट्रैक डैमेज हो जाएगा, और उससे आपका कुछ परेशानी बढ़ सकता है। तो यहाँ पर जो है अब सब कुछ परफेक्ट हो चुका है। यहाँ पे मैंने जो है हीट सिंक को कस लिया है। अब यहाँ पे हम शोल्डर करेंगे। तो शोल्डर करते समय आपको ध्यान देना है कि कोई भी 2 पॉइंट आपस में शॉर्ट नहीं हो। यहाँ पे ये चीज़ आपको ध्यान देना होता है। तो यहाँ पे मैं सब कुछ यहाँ पे शोल्डर कर लिया हूँ। यहाँ पे कुछ-कुछ पॉइंट है, 2-4 पॉइंट यहाँ पे डैमेज हो गया है। तो पहले से भी आईसी इसका चेंज हुआ था, इसलिए यहाँ पे कुछ पॉइंट पहले से भी डैमेज था। तो यहाँ पर हम सब कुछ सही कर लेंगे, और यहाँ पे हम थोड़ा क्लीनिंग भी कर लेंगे। देखिए, कोई भी चीज़ आपको क्लीनिंग करना होता है इलेक्ट्रॉनिक्स चीज़ में, 80% आपका प्रॉब्लम क्लीनिंग से ही सॉल्व हो जाता है, ये आपको पता है। 80% नहीं मानेगा तो 50% तो आप मान ही सकते हैं, क्योंकि आप अगर इस फील्ड में हो तो आपको पता होगा। तो यहाँ पर जो है मैंने आईसी को लगा लिया है। अब इसको हम यहाँ पे जो है टाइट कर देंगे, और टाइट करने के बाद इसमें लाइन देके दिखाते हैं कि क्या इसका अभी कंडीशन है। तो आपको क्या करना है, इस तरीक़े से लगाना है।
और नीचे आपको कुछ लगाना ज़रूरी होता है, जैसे मैंने यहाँ पे प्लास्टिक लगा दिया है। तो इससे होगा ये कि नीचे हमारा कोई भी पॉइंट टच नहीं करेगा बॉडी से, नहीं तो यहाँ पे बहुत सारा वायर होता है, अगर नीचे टच करेगा तो आपका आवाज़ में कोई डिस्टर्बेंस आ सकता है, या यहाँ पे हमिंग वगैरह मिल सकते हैं, यहाँ पे शॉर्ट सर्किट भी हो सकता है। शॉर्ट सर्किट तो ज़्यादा होने का चांस नहीं है, आपको आवाज़ में कोई प्रॉब्लम हो सकता है। तो यहाँ पे बहुत सारा वायर होता है, तो इसलिए आपको नीचे कुछ लगा लेना होता है, आपके सही होता है। तो यहाँ पर जो है मैंने ये जो नट बोल्ट है इसको मैंने टाइट कर लेता हूँ, और टाइट करके फिर मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ। गाइज अगर आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो इसका जो फर्स्ट वाला वीडियो था उसको भी जाके देखिएगा, काफ़ी वहाँ पे चीज़ें मैंने बताया था। इसमें लाइन नहीं आ रहा था तो वहाँ पे बहुत चीज़ें प्रॉब्लम हुआ था। तो अगर वो वीडियो आप देख लेते हैं तो आप इसका जो है 80% प्रॉब्लम सॉल्व कर लेंगे, ये जो एम्पलीफायर है इसका। तो अगर आप उस वीडियो को नहीं देखे तो जाके देख सकते हैं, मैं आपको सजेस्ट कर दूंगा इस वीडियो के लास्ट में, या डिस्क्रिप्शन में भी आप चेक कर लीजिएगा, वहाँ पर भी मैं उसका लिंक डाल दूंगा। तो चलिए यहाँ पर जो भी है मैंने यहाँ पे कर लिया है। अब यहाँ पे स्पीकर को भी कनेक्ट कर लिया, अब यहाँ पे हम लाइन देंगे, और लाइन देने के बाद यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पे जो है आवाज़ अभी आ रहा है या नहीं आ रहा है। आवाज़ तो आना चाहिए क्योंकि आईसी का प्रॉब्लम था, आईसी को मैंने चेंज कर दिया। अभी भी आवाज़ नहीं आएगा तो हमारा कार्ड का प्रॉब्लम माना जाएगा। तो देखिए यहाँ पर जो है आवाज़ आ रहा है, बट ये यहाँ पे वॉल्यूम का थोड़ा हमें प्रॉब्लम लग रहा है। यहाँ पे आवाज़ कम बेस करने पे थोड़ा बहुत यहाँ पे आवाज़ में खरखरापन जैसा हमें महसूस हो रहा है। तो यहाँ पर हमारा जो VC है, VC में भी प्रॉब्लम लग रहा है, जो भी वॉल्यूम है, और यहाँ पे एक स्विच है उसे भी हम थोड़ा सही कर लेंगे। यहाँ पे आवाज़ अभी मिल रहा है, यहाँ पे सनसनाहट आपको सुनाई दे रहा होगा। चलिए यहाँ पे हम जो वायर है वायर को हम चेंज करते हैं, इस वाले आईसी में कनेक्ट करते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैं आपको लगाता हूँ, देखिए यहाँ पर भी आपको आवाज़ मिल रहा होगा, बट यहाँ पे थोड़ा सा यहाँ पे VC में प्रॉब्लम है। इसके VC में जो वॉल्यूम है यहाँ पे थोड़ा वो हमें यहाँ पे वायर डाल के ठीक कर लेंगे। यहाँ पे ये स्विच है जो कि हमारा सेलेक्ट करता है, सेलेक्टर स्विच है ऑडियो को, तो उसमें भी हमें थोड़ा बहुत यहाँ पे डिस्टर्बेंस लग रहा है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे थोड़ा हमारा मट्टी तेल आता है, किरोसिन तेल, तो उसको हम यहाँ पे डाल के ठीक कर लेंगे। देख सकते हैं यहाँ पे हमारा स्पीकर में आवाज़ आ रहा है। तो यहाँ पे सब कुछ सही हो गया है। अब यहाँ पे हमारा जो मट्टी तेल है उसे हम डाल कर ठीक कर लेंगे। फिलहाल अभी जो है सब कुछ वर्क कर रहा है अपने अनुसार, सब कुछ ठीक है। ये जो यहाँ पे स्विच देख रहे हैं, स्विच में थोड़ा बहुत यहाँ पे प्रॉब्लम कर रहा है, तो यहाँ पे हम थोड़ा बहुत यहाँ पे किरोसिन तेल डालेंगे तो हमारा ये जो प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगा। थोड़ा बहुत यहाँ पे जो है आवाज़ यहाँ पे थोड़ा बहुत प्रॉब्लम कर रहा है, मतलब जब जो ऑडियो यहाँ पे सही से सट रहा है तो ये आवाज़ आ रहा था, नहीं आ रहा था। तो अभी मैंने यहाँ पे मट्टी तेल डाल लिया है, यहाँ पे किरोसिन तेल डाल लिया है, और अभी जो है आवाज़ आपको क्लियर सुनाई दे रहा होगा। तो चलिए आज की इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करके बताइएगा, और वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम। अपना ख्याल रखिए, मस्त रहिए और सीखते रहिए।